Good morning, children. Today will be do rhyming words sound of O. Date 28 August 20 and day Friday. Okay. First word is pot. आपने पोट के रिलेटेड वर्ड्स हैं वो यहाँ पे राइट करने हैं. पोट, होट, कोट, लोट. ओके. मैम ने यहाँ पे ज्वाइनिंग की है ना लेटर्स की, तो आपने भी ऐसे ही सेम ज्वाइनिंग करनी है और लाइंस में राइट करना है. ओके. जो पोट के रिलेटेड वर्ड्स थे वो हमने यहाँ पे राइट किए. नेक्स्ट मोप. मोप के रिलेटेड वर्ड टॉप, पोप, होप. ये मोप के रिलेटेड थे. नेक्स्ट रोड, कोड, पोड, नोड. तो ये हमने ओ साउंड के राइमिंग वर्ड्स करे. तो आपने अपनी नोटबुक में सेम ऐसे ही राइट करना है. ओके, थैंक यू.